आज फ्री बैठा था तो सोचा कि आप लोगों से कुछ जीके के प्रश्न ही पूछ लूं। तो बताइए, पहला, चाइना किस देश में है? दूसरा, 26 जनवरी कौन सी तारीख को बनाई जाती है? तीसरा, लाल रंग कौन सा कलर का होता है? चौथा, आलू को हिंदी में क्या कहते हैं? पांचवा, मुमताज की कब्र में कौन दफन है? अब देखते हैं मेरे सब्सक्राइबर कितने पढ़े लिखे हैं।